अब हम कपालभाति प्राणायाम के लिए पहले पद्म आसन में चलेंगे। एड़ी पंजे मिलाएं, पंजे ताने, दाएं टांग को मोड़ते हुए एड़ी को बाईं ओर पेड़ू में स्थित कर दें। बाएं टांग को मोड़ते हुए बाएं पैर की एड़ी को दाईं ओर पेड़ू में स्थित कर दें। कपालभाति प्राणायाम। कपालभाति प्राणायाम में कफ दोष तो ठीक होते ही हैं, यदि इसका अभ्यास नियमित रूप से किया जाए तो यह मधुमेह के रोगियों के लिए बहुत लाभकारी प्राणायाम है। दोनों हथेलियों को पलट घुटनों पर रखें, मूलबंध लगाएं, गुदा मूल के आसपास की मांसपेशियों का संकोचन कर उसे ऊपर की ओर खींच देना मूलबंध कहलाता है। धीरे धीरे श्वास को कंठ तक भर लें, पश्चात शक्ति से श्वास को बाहर फेंकना प्रारंभ करें। कपालभाति प्राणायाम की साधक को प्रारंभिक अवस्था में लगभग 20 से 25 आवृत्ति करके विश्राम करना चाहिए। कुछ देर विश्राम करने के बाद 30 सेकंड, 45 सेकंड फिर दोबारा से इसे आरंभ करना चाहिए। उसी प्रकार से मूलबंध लगाएं, श्वास भरें और फिर शक्ति से प्राणायाम को दोहराएं। इस प्राणायाम में बार बार डायफ्राम ऊपर नीचे जब होता है तो इससे पैनक्रियाज और लीवर की मसाज लगातार होती रहती है। पूरा श्वास बाहर निकाल करके उड़ान बंद का अभ्यास किया जाता है। बाह्य कुंभक में नाभि मूल को रीढ़ की ओर खींच देना उड़ान बंद कहलाता है। पश्चात जालंधर बंद भी लगा लिया जाता है। थोड़ी को कंठकूप में लगा देना जालंधर बंद कहलाता है। क्षमतानुसार रुकने पर जालंधर बंद खोलें, गर्दन को सीधा करें, पेट की मांसपेशियों को ढीला कर दें, श्वास पूरा भरें, फिर दोबारा से त्रिबंध लगा लें। जितने समय बाह्य कुंभक का अभ्यास किया गया उसके आधे समय तक आंतरिक कुंभक का अभ्यास करें। मधुमेह के रोगी के लिए कुंभक और बंधों का अभ्यास अति लाभकारी है। बहुत धीरे धीरे वापिस आएं, दोनों हाथ ज्ञान मुद्रा में ले लें, श्वास सामान्य करें और अपनी मानसिक स्थिति का अवलोकन करते जाएं।